रोज सुबह अलग अलग टूल से हेयर स्टाइल करना मुश्किल था। एक दिन इंस्टा स्क्रॉल करते हुए ये वॉक इन वन स्टाइलर देखा। ऑटोमेटिक सक्शन कर्लर ने सबसे पहले मेरा दिल जीत लिया। अब एक ही टूल से ड्राइंग, कर्लिंग, स्ट्रेटनिंग सब हो जाता है। नेगेटिव आयन टेक्स से फ्रिज और डैमेज की टेंशन गैब। लाइट वेट डिजाइन के साथ स्टाइलिंग अब सुपर इजी और क्विक है। ट्रैवल के लिए भी परफेक्ट एक ही डिवाइस, सब कुछ पॉसिबल। सोचो आपका रूटीन कितना इजी हो सकता है इसके साथ। अपग्रेड करो अपनी हेयर गेम, क्या आप ट्राई करेंगे ये मैजिक टूल?